तो हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो में। तो आज हम आपके लिए लेके आ चुके हैं मैकेनिकल कीबोर्ड जो अपना आईओमी की तरफ से रहने वाला है गाइज। इसमें अपने पास दो कलर अवेलेबल है, व्हाइट और ब्लैक कलर। तो आइए इसको अनबॉक्सिंग करके दिखाते हैं गाइज। ये देखिए गाइज, देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है गाइज, देख सकते हैं आप इसको। इसमें आपको वॉल्यूम एंड कलर कनेक्टर मिल जाएगा और अल्टीमेट स्पीड भी मिल जाएगा गाइस। साथ में मल्टीमीडिया की मिलने वाला है, गेमिंग लाइट मोड मिलने वाला है, विंडोज लॉक की भी साथ में मिलने वाला है और साथ ही में आपको 1.5 मीटर का केबल भी साथ में मिलने वाला है गाइस। और साथ ही में आपको 1 ईयर का वारंटी भी मिलने वाला है गाइस। देखिए अपने पास सारा स्टॉक आ चुका है। इसके लिए आपको विजिट करना होगा लैप्ट्रिस टेक्नोलॉजी, 2nd फ्लोर, रोस्पा टावर।